सो गुड मॉर्निंग गाइस। आज है 8 मार्च एंड हम लोग आज जा रहे हैं बोजनाकोंडा करके। मुझे सही से प्लेस का नाम नहीं आता है। बेसिकली जो नया मेरा ग्रुप में ज्वाइन किया हो एडवेंचर बड़ी बाइकर्स करके, तो उनके साथ आज हमारा राइड है। एंड आज हमारी बहना भी हमको ज्वाइन कर रही है। सो एक बार कॉल करूँगा, मे बी वो आ गई होगी। मैं कॉम्प्लेक्स तक आने बोला था, बस स्टॉप कॉम्प्लेक्स पे। सो देखते हैं, यहाँ पर अगर वो पहले आ गई हो तो इसको पिक करके सीधा स्पॉट पे मिल चला जाऊँगा मीटिंग पॉइंट पे। आवाज़ थोड़ा हल्का है क्योंकि अभी वैसे उठ के फ्रेश अप होके सीधा निकला हूँ। सच में भाई, ऑटो वाले से बहुत ज़्यादा डर लगता है। कब किस टाइम में घुमा दे कोई समझ में नहीं आता है। एंड हमारे स्कूल का बस सुबह सुबह इतना भर के रखा है, समझ में नहीं आ रहा किस लिए। बच्चा पलटी लो। आज लगता है मौसम विभाग बोल रहा है कि बारिश हो सकता है, क्योंकि ऊपर मेरे पूरा ऐसा ही लग रहा है मुझे। अरे भैया रुक जा। तो पहले एक बार काम करता हूँ, मीटिंग पॉइंट में जाके आ जाता हूँ। कोई आया होगा तो उसको ये जैकेट पकड़ा के आता हूँ। एंड बाद में अगर हमारी बहन कॉल करती है तो मैं जाके उसको पिक करके आता हूँ। हेलो, मैं ये कॉम्प्लेक्स के पास आया। तू कहाँ पर है? कौन सी तरफ? ओके, आ गया। ये देख आ रहा हूँ। KFC के अपोजिट। अरे बाप रे, इतना बैग क्या लेके आई है? वाटर मैं देख लिया, वाटर बॉटल लेके आया हूँ। चल बैठा। बैग में डाल, चलना पहले, बैठ ना आराम से। ओहो, पहली बार घूम के जल्दी उड़ गई। क्या टाइमिंग है भाई? दोनों का बराबर टाइम वेट कर रहा है। भाई ये भाई क्या? ए बाबू, टाइम बोल के 6:30 का। वाह भाई वाह। क्या करें, बताइए, हमको फॉलो नहीं करता है बस। सो फिलहाल हम लोग हमारा मीटिंग पॉइंट से निकल गए एंड हाईवे चढ़ चुके हैं, क्योंकि बीच में सिटी का जो ट्रैफिक मेरे को दिखाने का मन करता भी नहीं है। एंड अभी कुछ दिखाया 36 किलोमीटर दिखाया था, मैं ढंग से देखा तो नहीं था।
वो अराउंड होगा 40-45 किलोमीटर्स जाएगा आई थिंक सो रास्ता। तो आराम से हम लोग मॉर्निंग टाइम में तो कवर कर ही लेंगे। हेलो, हाँ ఒకసారి అడుగుతాను వీళ్ళకి। भाई साहब कॉल करके बोल रहे हैं 10 मिनट रुक जाओ करके। ऐसा पूरे घाम में अकाल पड़ गया ऐसा लग रहा है। चलो भाई, తీస్తున్నారు ఇక్కడ బండి। उधर जा ऐसा बड़ा। सो हम लोग अभी हमारा जगह पे पहुंच गए जहाँ पर हम लोग घूमने आने वाले थे। एंड अभी सीढ़ियों पे चढ़ा जा रहा है। ये देखो हमारी महारानी चढ़ नहीं पा रही है। ये देखो करने लग गई है। सोच के रखा था कुछ बड़ा कोई पहाड़ रहेगा, फटफट पहुंच भी गए हम लोग। हाँ? ये कहाँ पर है भाई? किधर है? बेंगलुरु? नहीं, वियतनाम में। वियतनाम में। फिलहाल बोजनाकोंडा में इधर इसका मजा लो। ये देखो चढ़ नहीं पा रही, मेरे को बोल रही थी चढ़ पाएगा भाई तू। ये देखो ये देखो వ్యూ పాయింట్ ఉంటుంది చూసేసి इसको भी रिपेयर करने का ट्राई किया लेकिन रिपेयर नहीं हुआ अंदर में क्या है? पूरे बाप रे, यहाँ बड़ी मूर्ति है।
यहाँ पर जहाँ देखो वहाँ बुद्ध भगवान ही बैठे हो, क्या बात है। और यहाँ पर तिलक भी निकाल दिया उनको। नज़ारा है लेकिन गर्मी के साथ में है। ये भाई अंधेरा है अंधेरा, बट हमारे पास DJI है। और ये यहाँ सेंटर में सूखा बना हुआ है भाई साहब, पूरे बैग शाम का आके खून ना पी ले हमारा। ऊपर पूरा काव करके रखा हुआ है। नहीं अंदर मुझे बैट काटेगा, मैं भी बैटमैन बनेगा। अरे वो बैट की वजह से कुछ वायरस भी आ रहे हैं ना। वो तो आया था चल रहा है। इबोला कुछ आया था, इबोला वायरस कुछ आया था। मेरे को काटेगा, मैं बैटमैन बनेगा। तेरे को कुत्ता काट रहा था, तू क्या बन रहा है फिर? कुत्ता काटने। तो यहाँ पर छोटे छोटे सुपर्स बने हुए हैं। मे बी एक जो मॉन्क रहेंगे उनका सबका रिलेट कर रहा होगा। मैं हमेशा अपना फेस दिखाना भूल जाता हूँ। मैं थोड़ा सा बोलने में घबरा रहा हूँ थोड़ा सा। एंड अभी यहाँ पर आया एंड पीछे में फील्स बहुत अच्छा सा है। यहाँ पर से पहाड़ दिख रहा नहीं है, बट साइड से माइनिंग में पूरा यूज़ हो रहा है पहाड़। एंड ये पूरा फील्ड भी है। यहाँ पर से सुपर बड़ा वाला सुपर टूटा हुआ है पूरा। मुझे अपने घर जाना है। मुझे घर जाना। भाई हाइट में है तो थोड़ा बहुत भी चल रहा है तो पूरा सांस फूल जा रहा है। एंड मे बी ये वो लाइक स्पॉट है जहाँ बैठ के लाइक ध्यान लगाते होंगे, आई थिंक सो। यहाँ से पूरा ओपन है अभी। सो ये हमारा सडन प्लान था, लाइक मेरे लिए सडन प्लान था कि मैं फिक्स नहीं किया था कि मैं आऊँगा कि नहीं आऊँगा। बट इस ग्रुप में लाइक लास्ट टाइम बहुत ज़्यादा लोग आए थे, लेकिन इस बार बहुत कम लोग आए। हम लोग भी लाइक लास्ट में हम 2 लोग ऐड हुए, नहीं तो 3 बाइक्स था। सांस तो बहुत खतरनाक फूल रहा है भाई। अभी हेल्थ मेंटेन या थोड़ा एक्सरसाइज वगैरह चालू करना पड़ेगा, नहीं तो नहीं बचेगा। एंड नीचे पूरा गाय चराने के लिए आए हैं। फील्ड्स में दिख रहा तो नहीं होगा, बट नीचे यहाँ बीच वाले स्पॉट में ये यहाँ पे गाय वगैरह चरा रहे हैं। यहाँ पर हवा तो तगड़ा आ रहा है, तो पूरा नॉइज़ कैंसिलेशन तो हमारे पास कुछ भी नहीं है फ़िलहाल के लिए। तो जैसा रहेगा इसको लाइक मे बी एक काम करूँगा, इसका BGM चेंज कर देंगे हम लोग।
सिद्धार्थ भी निकल जाएगा। आधी कॉलेज पकना, मी कॉलेज దగ్గర, మీ ఓల్డ్ కాలేజ్ ఉంది కదా, కాలేజ్ మీ కాలేజ్ దగ్గర ఇల్లు. సరే బాయ్ బాయ్. ఏ